तो गाइस आज हमने टेक कम्युनिटी स्टोर पे इस वाले पीसी को बिल्ड किया है एंड इसको हमने बनाया है 70 to 75,000 रुपीज में। वहीं प्रोसेसर के लिए हम जा रहे हैं यहाँ पे एक Ryzen 5 12400F के साथ। ग्राफिक कार्ड यहाँ पे हमने एक सेकंड हैंड लगाया है जो कि यार 8 मंथ की वारंटी बाकी है। ये हमारा RTX 3080, ये हमने दिया है भाई को 30,000 रुपीज में। वही मदरबोर्ड यहाँ पे हमने लगाया है MSI का B760M गेमिंग वाईफाई मदरबोर्ड। साथ ही साथ में यहाँ पे हमने एक 750 वोल्ट का PSU लगाया है जो कि है कूलर मास्टर का 80+ ब्राउन सर्टिफाइड PSU है। अब ग्राफिक कार्ड का जो पावर कंजप्शन था गाइस वो काफी ज्यादा था, इसी वजह से यहाँ पे हमने एक 750 वोल्ट का पावर सप्लाई लगाया है। बाकी रैम के लिए यहाँ पे हमने लगाई है 16 GB की सिंगल स्टिक XPG की जो कि लांसर ब्लेड है एंड ये नन RGB वाली रैम है, हीट सिंक के साथ आती है। वहीं स्टोरेज यहाँ पे हमने 1 TB की लगा दी है NVMe एंड केस यहाँ पे हमने ये लगाया है सर्कल का ZX3। 4 ARGB पंखों के साथ आप लोगों को यार काफी कम प्राइस में मिल जाता है एंड काफी डिसेंट से लुक्स ऑफर करवा देता है। तो कुछ इस तरह का पीसी बिल्ड करवाने के लिए हमारी टीम से कॉन्टैक्ट कर लेना, जिनका कॉन्टैक्ट नंबर ये रहा 9898684750। बाकी हम पैन इंडिया शिपिंग करते हैं।